ଦେଖୁଛନ୍ତି ଭାରତ 360। କେବଳ ସହର ନୁହେଁ, ଏଣିକି ଗାଁରେ ଘର କଲେ ଦରକାର ହେବ ଅନୁମତି। ବିଜ୍ଞପ୍ତି ଜାରି କଲା ଗୃହ ଓ ନଗର ଉନ୍ନୟନ ବିଭାଗ। ସରକାରଙ୍କ ନୂଆ ନିୟମ ଅନୁଯାୟୀ ଗାଁରେ ଦୁଇ ମହଲାରୁ ଅଧିକ କୋଠା ଘର କଲେ ପଞ୍ଚାୟତ ସମିତିର ଅନୁମତି ବାଧ୍ୟତାମୂଳକ। 500 ବର୍ଗମିଟରରୁ ଅଧିକ ଅଥବା ଦୁଇ ମହଲାରୁ ଅଧିକ କୋଠା ଘର ପାଇଁ ଏଣିକି ସମ୍ପୃକ୍ତ ଜିଲ୍ଲା ଟାଉନ୍ ପ୍ଲାନିଂ ୟୁନିଟ୍ର ମଞ୍ଜୁରୀ ନେବାକୁ ପଡ଼ିବ। କିନ୍ତୁ 500 ବର୍ଗମିଟର ଜି ପ୍ଲସ୍ ବା ଦୁଇ ମହଲା ଉଚ୍ଚତା ବିଶିଷ୍ଟ କୋଠା ଘର କିମ୍ବା ଏକର ଲେଆଉଟ୍ ପ୍ଲାନ୍ ପାଇଁ ମଞ୍ଜୁରୀ ଆବଶ୍ୟକ ନାହିଁ। ଏହାଠାରୁ ଅଧିକ ପରିମିତ ଜାଗାରେ ଗୃହ ନିର୍ମାଣ କଲେ ପ୍ରଥମେ ପଞ୍ଚାୟତ ସମିତିରେ ଆବେଦନ କରିବେ ଜମି ମାଲିକ। ପଞ୍ଚାୟତ ସମିତି ଏହାକୁ ଜିଲ୍ଲା ଟାଉନ୍ ପ୍ଲାନିଂ ୟୁନିଟ୍କୁ ପଠାଇବେ। ଟାଉନ୍ ପ୍ଲାନିଂ ୟୁନିଟ୍ ଟେକ୍ନିକାଲ୍ ଯାଞ୍ଚ କରିବା ପରେ ଗୃହ ନିର୍ମାଣ ପାଇଁ ଅନୁମତି ଦେବେ। ସଠିକ୍ ପ୍ଲାନିଂ ନଥାଇ ଘର କଲେ ଗୃହକର୍ତ୍ତାଙ୍କ ବିରୋଧରେ ହେବ କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ। ଆପଣମାନେ ଦେଖିବେ କି ରୁରାଲ ଏରିଆରେ ବି ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ଗୁଡ଼ିଏ ଘର ହୋଇଯାଉଛି, କମର୍ସିଆଲ ଆପାର୍ଟମେଣ୍ଟ କି ଅର୍ବାନ ଏରିଆର ପେରିଫେରି ଏରିଆରେ ବି, ଯାହାର ଗୋଟେ ପ୍ରପର୍ ପ୍ଲାନିଂ ରହୁନି। ତେଣୁକରି ସେଇ ଦୃଷ୍ଟିକୋଣରୁ ଏହାକୁ କରାଯାଇଛି, ଯାହାଫଳରେ କି ସେମାନେ ଗୋଟେ ପରମିସନ୍ ନେବେ ପଞ୍ଚାୟତ ସମିତି ଜରିଆରେ, ପ୍ଲାନିଂ ମେମ୍ବରଠୁ ଆପ୍ରୁଭାଲ ନେଇକି ତାକୁ କରେଇବେ। ଏବଂ ଆମେ ଭାବୁଛୁ କି ଏହା ଦ୍ୱାରା ସିଷ୍ଟମଟା ଟିକେ ସଜାଡ଼ି ହୋଇଯିବ। ଏ ସମ୍ପର୍କର ଅଧିକ ଅପଡେଟ୍ ପାଇଁ ଆମ ସହିତ ଫୋନ୍ ଲାଇନ୍ରେ ଯୋଡ଼ି ହେଉଛନ୍ତି ଆମ ପ୍ରତିନିଧି ମହେଶ ପ୍ରସାଦ ନନ୍ଦ। ମହେଶ, ଯେଉଁ ବିଜ୍ଞପ୍ତି ଜାରି କରାଯାଇଛି ନଗର ଉନ୍ନୟନ ଗୃହ ନିର୍ମାଣ ବିଭାଗ ପକ୍ଷରୁ, କ'ଣ ରହିଛି ବିଜ୍ଞପ୍ତିରେ, କ'ଣ ସବୁ ଗାଇଡ୍ଲାଇନ୍ ଫଲୋ କରାଯିବ ଅନୁମତି ପାଇଁ? ଏଣିକି ଗ୍ରାମାଞ୍ଚଳରେ ଗୃହ ନିର୍ମାଣ ନେଇ ମଧ୍ୟ ନିୟମ କରିଛି ଗୃହ ନିର୍ମାଣ ନଗର ଉନ୍ନୟନ ବିଭାଗ ତରଫରୁ। ଏ ନେଇ ବିଧିବଦ୍ଧ ବିଜ୍ଞପ୍ତି ପ୍ରକାଶ ପାଇଛି ଯେ ରାଜ୍ୟର ଗ୍ରାମାଞ୍ଚଳରେ ଗୃହ ନିର୍ମାଣ ନେଇ କେତେକ ବିଜ୍ଞପ୍ତିରେ ନିୟମ କରାଯାଇଛି। 500 ବର୍ଗମିଟରରୁ ଅଧିକ ଅଥବା ଦୁଇ ମହଲା ବିଶିଷ୍ଟ ଗୃହ ନିର୍ମାଣ ପାଇଁ ଏଣିକି ସମ୍ପୃକ୍ତ ଜିଲ୍ଲାର ଟାଉନ୍ ପ୍ଲାନିଂ ୟୁନିଟ୍ର ମଞ୍ଜୁରୀ ଆବଶ୍ୟକତା ରହିଛି ନୂତନ ବିଜ୍ଞପ୍ତି ଅନୁସାରେ। 500 ବର୍ଗମିଟର ବା ଜି ପ୍ଲସ୍ ଟୁ ଉଚ୍ଚତା ଏବଂ 1 ଏକର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯଦି ଲେଆଉଟ୍ ପ୍ଲାନ୍ ପାଇଁ କୌଣସି ମଞ୍ଜୁରୀର ଆବଶ୍ୟକତା ନଥିବା ଜଣାପଡ଼ିଛି। ତେବେ ନିକଟରେ ଏଇ ଯୋଉ ଗୃହ ନିର୍ମାଣ ଓ ନଗର ଉନ୍ନୟନ ବିଭାଗ ପକ୍ଷରୁ ଯେ ବିଜ୍ଞପ୍ତି ପ୍ରକାଶ ପାଇଛି ସେଥିରେ ସ୍ପଷ୍ଟ ଉଲ୍ଲେଖ ରହିଛି ଯେ ବିଭିନ୍ନ ଉନ୍ନୟନ ସଂସ୍ଥା, ଆଞ୍ଚଳିକ ଉନ୍ନୟନ ଟ୍ରଷ୍ଟ, ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଯୋଜନା ପରିଷଦ ଅନ୍ତର୍ଗତ ହେଉ ନଥିବା ସ୍ଥାନ ପାଇଁ ଏହା ଲାଗୁ ହେବ। ଏବଂ ଏହି ନୂତନ ବିଜ୍ଞପ୍ତି ଅନୁସାରେ ଓଡ଼ିଶା ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ପ୍ଲାନିଂ ସଂସ୍ଥା ଏବଂ ଆଞ୍ଚଳିକ ଉନ୍ନୟନ ଟ୍ରଷ୍ଟ ଯାହା ରହିଛି, ସାଧାରଣ ଯୋଜନା ଏବଂ ବିଲ୍ଡିଂ ମାନଙ୍କର ଯୋଉ ନିୟମ ରହିଛି 2017 ଗ୍ରାମାଞ୍ଚଳ ପାଇଁ ଲାଗୁ କରାଯିବ। ତେବେ ଏ ସମ୍ବନ୍ଧରେ ନିର୍ମାଣ ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ଆବେଦନକାରୀଙ୍କୁ ପଞ୍ଚାୟତ ସମିତି ବା ବ୍ଲକରେ ଆବେଦନ କରିବାକୁ ପଡିବ, ତାପରେ ପଞ୍ଚାୟତ ସମିତି ସମ୍ପୃକ୍ତ ଟାଉନ୍ ପ୍ଲାନିଂ ୟୁନିଟ୍କୁ ଏ ସମ୍ପର୍କିତ ପ୍ରସ୍ତାବଟି ପଠେଇବେ ଏବଂ ସେଥିରେ ଯୋଉ ବୈଷୟିକ କମିଟି ଯାହା ରହିଛି ୟୁନିଟ୍ର, ଯୋଉ ଟାଉନ୍ ପ୍ଲାନିଂ ୟୁନିଟ୍ର ଯୋଉ ୟୁନିଟ୍ର ବୈଷୟିକ ଟିମ୍ ରହିଛି, ସେମାନେ ଆସିବେ, ଭେରିଫିକେସନ କରିବେ, କ୍ଷେତ୍ର ପରିଦର୍ଶନ କରିବେ ଏବଂ ତାପରେ ଯାଇକି ସେମାନେ ନିର୍ମାଣ ପାଇଁକି ମଞ୍ଜୁରୀ ପ୍ରଦାନ କରିବେ, ଅର୍ଥାତ୍ ଆବଶ୍ୟକ ଅନୁମତି ଦେବେ। ସେଭଳି ଯଦି ସେଭଳି ଅନୁମୋଦନ ନଥାଇକି ଯଦି ନିର୍ମାଣ କାର୍ଯ୍ୟ କରାଯାଇଥିବ ତାହେଲେ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ତାର ନିୟମ ରହିଛି ଯେ କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ କରୁଥିବା ପ୍ଲାନିଂ ଆଣ୍ଡ ବିଲ୍ଡିଂ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ରେଗୁଲେସନ ଦ୍ୱାରା ସେମାନେ ଯଦି ନିୟମିତ କରାଯିବ, ଯେଉଁମାନେ କହିନାହାନ୍ତି, ଏବଂ ଏଥିସହିତ ଯଦି ଆଦାୟ ହେବାକୁ ଯୋଉ ଜରିମାନା ଆଦାୟ ହେବ, ଯେଉଁମାନେ ବେଆଇନ ଭାବରେ ବେନିୟମ ଭାବରେ ଯେଉଁମାନେ ନିର୍ମାଣ କରିବେ ଅର୍ଥାତ୍ ବିନା ପ୍ଲାନିଂ ଆପ୍ରୁଭାଲ ଯେଉଁମାନେ କରିବେ ସେମାନଙ୍କୁ ସମ୍ପୃକ୍ତ ଯୋଉ ଜରିମିନା ରାଶିକୁ ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତରେ ସେମାନେ ଜମା କରିବାର ବିଧି ବ୍ୟବସ୍ଥା ରହିଛି। ତେବେ ମୋଟାମୋଟି ଭାବରେ ଶକ୍ତିଶାଳୀ କୁହାଯାଇପାରିବ ଯେ ଆପଣ ଜାଣିଥିବେ ଯୋଉଭଳି ଭାବରେ ବିଲ୍ଡର ମାନଙ୍କ ଯୋଉ ପ୍ରାଦୁର୍ଭାବରୁ ରଖିବା ପାଇଁକି ଏଭଳି କରାଯାଇଛି। ତେବେ ସହରାଞ୍ଚଳ ଯେହେତୁ ସମସ୍ତ ଜାଗା ଯାହା ରହିଛି ତାହା ବିଲ୍ଡର ମାନଙ୍କ ଅଧୀନକୁ ଆସିଥିବା ପରେ ଏବେ ବିଲ୍ଡର ମାନଙ୍କର ଆଖି ପଡୁଛି ଗ୍ରାମାଞ୍ଚଳରେ ଥିବା ଜମି ଉପରେ, ଏବଂ ସେଇଥିପାଇଁକି ସେମାନେ ପୂର୍ବରୁ କ'ଣ ନିୟମ ରହିଥିଲା ନା ସେମାନେ ସରପଞ୍ଚଙ୍କର ଅନୁମତି ଆବଶ୍ୟକତା ପଡୁଥିଲା ଏବଂ କୌଣସି ରକମରେ ସେମାନେ ସରପଞ୍ଚଙ୍କଠୁ ଅନୁମତି ହାସଲ କରୁଥିଲେ ଏବଂ ସେମାନେ ତାଙ୍କର କନଷ୍ଟ୍ରକ୍ସନ୍ ବା ଆପାର୍ଟମେଣ୍ଟ କୁହାଯାଉ ବା କୌଣସି ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ କୁହାଯାଉ ସେମାନେ ତାକୁ ନିର୍ମାଣ କରୁଥିଲେ। ତେଣୁ ତାଙ୍କ ଉପରେ ବିଲ୍ଡରଙ୍କ ଉପରେ ରୋକ ଲଗାଇବା ପାଇଁ ଏବଂ ସରପଞ୍ଚଙ୍କର ଯୋଉ ପାୱାର ରହିଥିଲା ତାକୁ ସଙ୍କୁଚିତ କରିବା ପାଇଁକି ଗୃହ ନିର୍ମାଣ ନଗର ଉନ୍ନୟନ ବିଭାଗ ପକ୍ଷରୁ ଏ ବିଜ୍ଞପ୍ତି ପ୍ରକାଶ କରାଯାଇଛି। ତେବେ ଦେଖିବା କଥା ଯେ ଏହାକୁ ମଧ୍ୟ ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର, କାରଣ ଏହାକୁ କିଭଳି କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ କରାଯିବ, ଯଦିଓ ସମସ୍ତ ରୋଡ୍ମ୍ୟାପ୍ ସରିଛି ତେବେ ଇମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟେସନ କିଭଳି ହେଉଛି ଏବଂ କିଭଳି ଭାବରେ ତାକୁ କିଭଳି ଭାବରେ ପଞ୍ଚାୟତ ସମିତି କିଭଳି ପ୍ଲାନ ଆପ୍ରୁଭାଲ କରିବା ପାଇଁ ଟାଉନ୍ ପ୍ଲାନିଂକୁ ପଠାଉଛି ଏବଂ ସେମାନଙ୍କର ବି କିଭଳି ଭାବରେ ଯୋଉ ବୈଷୟିକ ଟିମ୍ ରହିଛି କିଭଳି ଭେରିଫିକେସନ କରିକି ଅନୁମତି ଦେଉଛନ୍ତି ତାକୁ ଦେଖିବା କଥା। ଶକ୍ତିଶାଳୀ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ମହେଶ ସୂଚନା ପାଇଁ। ମହେଶ ପ୍ରସାଦ ନନ୍ଦ ଆମ ପ୍ରତିନିଧି ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ ସୂଚନା ଦେଉଥିଲେ କି ସରକାରଙ୍କର ନୂଆ ବିଜ୍ଞପ୍ତି ଅନୁସାରେ ଏଣିକି ଗ୍ରାମାଞ୍ଚଳରେ ବି ଘର ତିଆରି ପାଇଁ ଅନୁମତି ନେବା ଅନିବାର୍ଯ୍ୟ।
पंचायत समिति देवा अनुमति एवं सेथिपाई निर्दिष्ट क्राइटेरिया मध्य जारी करा जायछि। महाराष्ट्र राजनीति में घड़िके छुटुची घोड़ा सरकार गठन नहीं एवं भी लगी रही सस्पेंस जाए कार्ड खोलू नहीं कांग्रेस सूत्रों मिलता सूचना अनुजाई शिवसेनार समर्थन में एनसीपी मुख्यमंत्री चाहू कांग्रेस शिवसेना को समर्थन देवा नहीं कांग्रेस नेता मतभेद रही। महाराष्ट्र कांग्रेस नेता माने शिवसेना को समर्थन देवा चाहूवा बेले दिल्ली नेता किंतु अमंग कठोर हिंदुत्ववाद उत्तर भारतीय विरोधी मनोभाव शिवसेना को समर्थन देवाकू कुंठाबोध करुछंति कांग्रेस रा केंद्रीय नेतृमंडली आगुकु केतक राज्य रे विधानसभा निर्वाचन थिवारु कोनोसी रिस्क नेबाकू चाहूनी कांग्रेस सेपटे बीजेपी ओ शिवसेना परे तृतीय बड़ दल भाव रे एनसीपी को राजभवन को डाकरा आसीछि। राति 8:30 जाय डेडलाइन देइछंति राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी। सरकार गठन नहीं जोरदार उद्यम चलाई एनसीपी आज महाराष्ट्र कांग्रेस नेतांक सह आलोचना करेंगे एनसीपी मुख्य शरद पवार। गतकाल निर्धारित समय मध्य शिवसेना सरकार गठन नहीं दावी उपस्थापन करी राज्यपाल को अधिक 48 घंटा समय मागिता दल यह राज्यपाल अग्राह्य कर महाराष्ट्र में सरकार गठन पर 145 आसन दरकार वर्तमान बीजेपी पाखे 105 विधायक या बेले शिवसेनार 56 जन विधायक अच्छा से कांग्रेस 44 जन विधायक अच्छा। राज्यपाल महामहिम ने स्पष्ट कर दिया कि हमने आपको 24 घंटे का समय दिया था जिसमें विधायकों की दस्तखत उनके नाम और विधानसभा क्षेत्र का नाम और नंबर होना चाहिए। निश्चित रूप से 24 घंटे के भीतर तीनों पार्टियों के बीच में जिस तरह से सहमति बननी चाहिए थी या विधायकों की दस्तखत जमा करने के लिए समय बहुत कम था, जो राज्यपाल महोदय ने समय दिया उनको उन्होंने मर्यादा खत्म हो गई इस तरह कह के शिवसेना को जानकारी दी है। हमें भी बुलाया गया है, हमारा एक शिष्टमंडल राज्यपाल महोदय के पास गया है। हमें जानकारी है कि वे हमें सरकार बनाने का न्योता देने के लिए बुलाए हैं। निश्चित रूप से आज हमारे नेता राज्यपाल महोदय से मिलने के लिए गए हैं। जो पत्र राज्यपाल महोदय देंगे उसके अनुसार हम कांग्रेस पार्टी से पुनः चर्चा करके किस तरह से महाराष्ट्र की राजनीतिक परिस्थिति को हम आगे कोई स्थिर सरकार बने उसके लिए प्रयास करेंगे। आज पत्र मिल रहा है, कल कांग्रेस से जिस तरह से कांग्रेस ने कहा है कि पवार साहब से कांग्रेस पार्टी बात करेगी और कोई फैसले पे अंतिम वो पहुंचेंगे, आज हमें पत्र मिलेगा, हम अपने गठबंधन के साथी कांग्रेस पार्टी से चर्चा करके हमने साथ साथ चुनाव लड़ा है, इसीलिए कुछ भी डिसीजन जब होता है तो साथ साथ लेना चाहिए। इसीलिए पूरा दिन कल हम उनका जो भी लेटर चाहिए था उसकी राह देख रहे थे, लेकिन शाम तक वो लेटर मिला नहीं और अकेला हमारा लेटर देना ठीक नहीं था। जो भी डिसीजन होगा वो, क्योंकि स्टेबिलिटी तो होना चाहिए गवर्नमेंट में, खाली एक ने डिसीजन होके कुछ होने वाला नहीं है। हम टोटल पकड़ के 100 लोग है और एमएलएज है और उसके बारे में हमने सब बातें की। इस संपर्क अधिक अपडेट पाई मुंबई रो आवश्यक जोड़ी होती न्यूज 18 प्रतिनिधि वसीम अंसारी। वसीम, अभी तक एनसीपी शिवसेना या कांग्रेस से समर्थन पाने में कुछ बात आगे बढ़ पाया है क्या? अब क्या ताजा जानकारी है महाराष्ट्र के राजनीति स्थिति को लेकर? देखिए, इस वक्त मैं मुंबई के वाईबी चौहान में खड़ा हूं जहां पे एनसीपी के वरिष्ठ नेताओं की बैठक हो रही है। इस बैठक में शरद पवार हैं, प्रफुल्ल पटेल हैं, अजीत पवार हैं, छगन भुजबल हैं, दिलीप वलसे पाटिल हैं, नवाब मलिक है, यानी कि एनसीपी के जितने बड़े नेता हैं सब इस मीटिंग में बैठे हुए हैं और चर्चा कर रहे हैं। दोपहर के करीब 4 बजे इनकी कार्यकारिणी की बैठक होगी। इस बैठक के बाद कुछ देर पहले जिसे दिल्ली से खबर आ रही है कि जो नेतागण हैं कांग्रेस के, अहमद पटेल और खड़गे जी, वो मुंबई के लिए रवाना हो चुके हैं। वो
यहाँ आएंगे और एनसीपी नेता से चर्चा करेंगे कि किस तरह से सरकार में जाना है, सत्ता बनानी है या अपनी सहमति देनी है या नहीं देनी। लेकिन जिस तरह से सुबह के वक्त शरद पवार जी की बात हुई थी सोनिया गांधी से, उस बात को लेकर अभी अटकलें जरूर लगाई जा रही है कि राज्यपाल ने जो वक्त दिया है उस वक्त से पहले ही कांग्रेस एनसीपी की तरफ से एक समर्थन लेटर शिवसेना को मिल सकता है, शिवसेना को अपना समर्थन दिया जा सकता है। एक बात तो तय है, एनसीपी से के कुछ सूत्रों से हमने बात की थी तो उनका साफ तौर पर यही कहना था कि ये गठबंधन की सरकार उस वक्त ही बनेगी जिस वक्त ये तय हो जाएगा कि कांग्रेस भी सरकार का हिस्सा है, यानी कि बाहर से समर्थन अगर कांग्रेस करती है उस बात को लेकर एनसीपी को माननी नहीं है। अगर आपको हमारे साथ सरकार चलानी है तो पूरे 5 साल के लिए आपको सरकार चलानी होगी, जिसके लिए कांग्रेस को भी इसका हिस्सा बनना होगा। इसके बाद ही दूसरे जो डिस्कशन है वो शुरू होंगे। मुख्यमंत्री पद को लेकर कांग्रेस और एनसीपी के सभी नेताओं को पता है, उनके विधायकों को पता है कि जो मुख्यमंत्री पद होगा वो शिवसेना का ही होगा, शिवसेना को ही उनका समर्थन दिया जाएगा, उनका ही मुख्यमंत्री बनेगा। इसकी एक वजह साफ तौर पर यह भी बताई जा रही है क्योंकि जिस तरह से आंकड़े हैं, एनसीपी के पास 54 सीटें हैं, कांग्रेस के पास 44 सीटें हैं, 56 सीटें शिवसेना के पास है, प्लस निर्दलीय विधायकों का उन्हें समर्थन मिला के तो उस विधायकों का समर्थन मिला के 64 होते हैं। ये जो आंकड़े हैं ये काफी है सरकार बनाने के लिए। बिना शिवसेना के कोई भी दल इस वक्त सरकार महाराष्ट्र में नहीं बना सकता है, ये स्थिति एकदम साफ तौर पर दिखाई दे रही है। उसी तरह शिवसेना भी बिना कांग्रेस और एनसीपी के अपनी सरकार नहीं बना पाएगी, ये भी स्थिति साफ है। आज 8:30 बजे तक का वक्त दिया गया है एनसीपी को और ऐसे वक्त में उनको अपनी भूमिका साफ करनी है। अगर ऐसा होता है कि एनसीपी 8:30 बजे तक अपना जो बहुमत सिद्ध नहीं कर पाती है, सरकार बनने का दावा नहीं कर पाती है, तो इसके बाद राज्यपाल दूसरा कदम उठा सकते हैं। दूसरा कदम ये होगा कि जो चौथी पार्टी है महाराष्ट्र की यानी कि कांग्रेस, उन्हें भी देर रात इनविटेशन भेजा जा सकता है राज्यपाल की तरफ से। दोनों ही पार्टी को वक्त चाहिए, कांग्रेस और एनसीपी को, क्योंकि शिवसेना के साथ जाने से पहले जो एक मिनिमम कॉमन प्रोग्राम है वो तय करना है कि कौन से ऐसे पहलू होंगे जिसपे 5 साल सरकार चलाई जाएगी, कौन से ऐसी बातें होंगी जिसे लेकर महाराष्ट्र में राज किया जा सकता है, क्योंकि दोनों की जो विचारधारा है काफी अलग है। शिवसेना हिंदुत्ववादी पार्टी रही है, अक्सर हिंदुत्व के मुद्दे पे चुनावी मैदान में उतरी है, कई मुद्दों पर कांग्रेस एनसीपी से उनके जो मतभेद बनते चला है हमने ये भी देखा है महाराष्ट्र में। तो ऐसे वक्त में जो विचार है वो कैसे एक सहमत हो पाएंगे ये भी देखने वाली बात है। अगर विचार एक जैसे नहीं हुए, किसी तरह के प्रोग्राम डिसाइड नहीं किए, तो ये सरकार बहुत लंबे अरसे तक नहीं चल सकती, ये बात भी साफ है। तो एनसीपी हर एक पहलू पर बाकायदा जो कदम है फूक फूक के रख रही है। कोई चर्चा में आ रहा है कि एनसीपी चाहता है कि रोटेशनल सीएम शिवसेना और एनसीपी का 2.5-2.5 साल का, ये इस बात को लेकर क्या खबर आ रहा है? देखिए, अब तक एनसीपी नेताओं के साथ जो हमने चर्चा की है तो शुरुआती दौर में इसे लेकर किसी भी बात को चर्चा नहीं हो पाई है, इस तरह का कोई भी प्रस्ताव अभी तक नहीं दिया गया है एनसीपी की तरफ से। उनकी सबसे पहली प्राथमिकता यह है एनसीपी की कि किसी भी तरह से शिवसेना के साथ कांग्रेस को लेकर आना, और इस बात से ये पूरी तरह से वाकिफ है कि मुख्यमंत्री शिवसेना का ही होगा, क्योंकि अगर उन्हें मुख्यमंत्री पद के बदले किसी और पद की जरूरत होती तो शिवसेना बीजेपी का साथ कभी नहीं छोड़ती थी, ये बात एनसीपी बहुत ही बेहतर तरीके से जानती है। तो ऐसे में मुख्यमंत्री पद को लेकर किसी भी तरह का कोई कॉम्प्रोमाइज शिवसेना की तरफ से नहीं होने वाला है। हाँ, ये जरूर है कई बड़े पोर्टफोलियो उसे लेकर चर्चा हो सकती है। सूत्र ये बताते हैं कि अगर इनकी सरकार बनती है तो मुख्यमंत्री अगर शिवसेना का होगा तो 2 उप मुख्यमंत्री होंगे कांग्रेस के और एनसीपी के, कई जो बड़े पोर्टफोलियो है वो पोर्टफोलियो भी अब बराबर के हिस्से में बांटा जाएगा ताकि ये 5 साल तक सरकार चले और मुख्यमंत्री सिर्फ और सिर्फ शिवसेना का हो। जी, बहुत बहुत शुक्रिया जानकारी के लिए। वसीम अंसारी, न्यूज 18 प्रतिनिधि जोड़िया वरिष्ठ सूत्र दौरे की वर्तमान एनसीपी रा वरिष्ठ नेता मानकर बैठक चली, बैठक रे स्थिर कराजबा आगामी रणनीति संपर्क रे एवं सबटु गुरुत्वपूर्ण कथा हेउची एनसीपी वर्तमान चाहूची जे कांग्रेस किभली शिवसेना सरकार शिवसेना नेतृत्व में जदि सरकार गठन होची कांग्रेस केमिति समर्थन देव से ऊपर जोर दिया जाउची। वर्तमान एनसीपी तरफ कांग्रेस को मनाइबा पई उद्यम जारी रहिची, एने कि आज कांग्रेस रा वरिष्ठ नेता आसुछंती मुंबई, मल्लिकार्जुन खड़गे, प्रफुल्ल पटेल एवं एनसीपी नेता सहित आलोचना पर कौनसी निष्कर्ष में पहुंचे दुई दल जे शिवसेना को सेमाने समर्थन करिवे कि नहीं बा शिवसेना समर्थन रे सरकार गठन करिवे कि नहीं।
परवर्त खबर को जी झारखंड में द्वितीय थर क्षमता को फेरवा लक्ष्य रखा बीजेपी को शक्त धक्का लगी मेंट सहयोगी एलजेपी झारखंड में एकाकी निर्वाचन लड़ाक निष्पत्ति एलजेपी अध्यक्ष चिराग पासवान ने घोषणा कर झारखंड 50 आसन में एकाकी लड़ लोक जनशक्ति पार्टी एथसत आज सन्धार दल प्रथम पर्याय प्रार्थी तालिका घोषणा कर चिराग बीजेपी सह आसन बुझाणा चूड़ांत हो नपारू एलजेपी एभली निष्पत्ति आपने कहा था कि जरमुंडी साहब ने बल्कि प्रत्याशी भी घोषणा कर दी थी क्या नहीं बिल्कुल हम लोग चाहते थे कि हमारे प्रदेश अध्यक्ष हैं जरमुंडी से और उन्होंने काफी समय से उन्होंने वहां पे मेहनत कर रखी थी क्षेत्र में कार्य कर रहे थे उनके अलावा कई और हमारे प्रत्याशी और 6 सीटों की हम लोगों ने गठबंधन के भीतर हम लोगों ने मांग की थी और हम लोग चाहते थे मैं जरूर ये चाहता था कि हम लोग गठबंधन के तहत हम लोग उन सीटों पर हम लोग चुनाव लड़े। बहरहाल हमारी राज्य इकाई निरंतर इस बात को लेकर आश्वासित थी कि क्योंकि हाल फिलहाल के दिनों में हम लोग का गठबंधन इतना मजबूत हुआ है हम लोग का संगठन इतना मजबूत हुआ है तो हमारी राज्य इकाई की तरफ से दबाव जरूर था कि हम लोग को अकेले यहाँ पर चुनाव लड़ना चाहिए। कई ऐसे प्रत्याशी हैं जो पूरी तरीके से सक्षम हैं अकेले चुनाव लड़कर जीतने में। कई हमारे संगठन हम लोग का इस दौरान बहुत ज़्यादा झारखंड में हम लोग का मजबूत हुआ है तो इसलिए प्रदेश इकाई के द्वारा निरंतर ये दबाव मेरे ऊपर था। जम्मू काश्मीर रो गांदरबल रे सुरक्षाकर्मी एवं आतंकवादी मध्ये गुड़ी विनिमय सुरक्षाकर्मी गुड़ी रे जड़े आतंकवादी निहत होती सर्च ऑपरेशन जारी रही गुंड अंचल एक घरे आतंकवादी लुचि रही खबर पाइबा सुरक्षाकर्मी संपृक्त अंचल को घेरी जाते इस समय सुरक्षाकर्मी और आतंकवादी मध्य एनकाउंटर होता आ जड़े आतंकवादी एहत हो तो पुणि थे जड़े आतंकवादी को निपात कर सुरक्षाकर्मी जम्मू काश्मीर गांदरबल गुड़ विनिमय हो आतंकवादी सुरक्षाकर्मी मध्य गुड़ विनिमय जड़े आतंकवादी प्राण हर एक घरे लुचि रही जड़े आतंकवादी जमापड़ा पर सर्च ऑपरेशन करा कर सेना पक्षर एवं एनकाउंटर होता सेना और आतंकवादी मध्य जो थे कि आतंकवादी प्राण हर राजधानी दिल्ली को पुणी फेरिला प्रदूषण दिल्लीर प्रदूषण आज सीभीआर प्लस इमरजेन्सी कैटेगोरी में पहुंची पवन कमिबा सहित तापमात्रा ह्रास जोगु स्थिति संगीन हो पड़ी दिल्ली में पीएम 2.5 500 अतिक्रम करथिबा बेले पीएम 10 र स्तर 300 रही नोएडा सेक्टर 62 रे आज वायुर गुणवत्ता रही 768 जहाँकि अति सांघातिक स्तर में पहुंची सेपरी जहांगीरपुरी में 741 गाजियाबाद वसुंधरा 714 रोहिणी में 692 मुंडकारे 735 और आनंद विहार में 666 जमापड़ी सोमवार दिल्ली में वायुर गुणवत्ता 360 रही हरियाणा और पंजाब रे नड़ा जल्वा द्वारा दिल्ली में पुणि थे प्रदूषण मात्रा बढ़ी जमापड़ी प्रदूषण मात्रा बढ़ी लोके असुविधार सम्मुखीन होती खराब पल्यूशन सांस लेने में इश्यूज हो रही है कुछ करना चाहिए गवर्नमेंट को। पंजाब वगैरह से आ रहा है ना धुआं वो तो यहीं बैठ रहा है जैसे सर्दी बढ़ रही है धुआं बैठ रहा है पोल्यूशन बहुत ज्यादा हो गया। प्रदूषण तो इतना ज्यादा कि आदमी को सांस नहीं आप देखो सवेरे 5:30 बजे में निकला हूँ इतनी तकलीफ हो रही है सांस लेने में बहुत बुरा हाल है। आपको कम से कम 100-200 मीटर भी कुछ नहीं दिख रहा है तो ये प्रदूषण की वजह से ही और क्या है। पोल्यूशन बहुत ज्यादा लग रहा है काफी फॉग हो रहा है आईज भी काफ़ी बर्न हो रही हैं और ये काफ़ी ठीक नहीं है लोगों के लिए हेल्थ के लिए भी बिल्कुल ठीक नहीं है और मुझे लगता है इसके लिए कुछ ना कुछ होना चाहिए और इसके लिए जनता को जागरूक होना बहुत ज़रूरी होगा। नहीं कुछ कम तो नहीं है अभी भी बहुत है हर साल लोगों के बराबर ही है और शायद ज़्यादा ही है इस बार भी। आसंताकाली विधानसभा शीतकालीन अधिवेशन एथपाई राजधानी में कड़ा सुरक्षा व्यवस्था विधानसभा भितर बाहर सहित लोयर पिंजी में मुतयन हे फोर्स चारिथाकिया सुरक्षा व्यवस्था तदारख कर पुलिस महानिर्देशक बीके शर्मा डीजी सहित पुलिस कमिशनर सुधांशु षडंगी डीसीपी अनुप साहू उपस्थित थे। विधानसभा सुरक्षापी होत्रिस्तर व्यवस्था तीन कंट्रोल रूम और समन्वित कंट्रोल रूम व्यवस्था रही सेहीपरि सुरक्षा दायित्व में रहिबे 30 प्लाटून फोर्स और 90 अफिसर 2 स्पेशल टैक्टिकल यूनिट स्ट्राइकिंग फोर्स और क्यूआरटी मुतयन रहिबे रूफटॉप सिक्युरिटी सहित सादा पोशाक भी रहिबे पुलिस। विधानसभा परिसर और गांधी मार्ग को संपूर्ण सील करा जिबा समग्र अंचल सीसीटीवी कैमरा नजर रखा व्यवस्था होइछि।
दृष्टिकोण रु आम तीन टी लेयर रे अरेंजमेंट करू गोटे हूँ आउटर कॉर्डन जो थे यूनिफॉर्म पुलिस पर्सनल रहा गोटे हूँ इनर कॉर्डन जो थे यूनिफॉर्म पुलिस पर्सनल रहा गोटे एसेंबली भितर अरेंजमेंट जो थे प्लेन क्लोथ कंपोनेंट रहा ता छड़ा खबर संग्रह करने लोक डिप्लॉयड हूँ एंटी टेररिस्ट आवश्यकता पड़े ऑपरेशन स्पेशल फोर्सेस डिप्लॉयमेंट हुए ये सब बड़ अरेंजमेंट ही होची लोअर पीएमजी रे जो लॉ एंड ऑर्डर अरेंजमेंट जो धरना स्थल रे बहु लोक रैली नहीं कि आसंती प्रोसेशन नहीं कि आसंती डेमोंस्ट्रेशन करंती सिटी पई आमे गुटे विस्तृत अरेंजमेंट करिछु। पुणे बदनाम हला बर्ती खाकिरे लागिला दाग सामना को आसिला पुलिस रो लांचुआ चेहरा मोरम खादान मालिकों ठारु लांच नेबा पई डील करथुआ अभियोग आसीछि। मयूरभंज जिला बड़साही थाना आईआईसी विश्वज राउतराय विरोध में टंका डील नेबार भिडियो सोशल मीडिया रे वायरल होगा पर एसपी नहीं कार्यानुष्ठान आईआईसी विश्वज राउतराय को बदली कर दी जाए तेरे भिडियो किए और कहीं वायराल कर जमापड़ना वायराल होता भिडियो आईआईसी विश्वज राउतराय देखा मिली कि ତାଙ୍କୁ ଭିଜୁଆଲରେ ଦେଖିବାକୁ ମିଳୁନାହିଁ। ତେବେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଥିବା ଅଡିଓରେ ପ୍ରଚ୍ଛଦ ପଟରେ ରହି ବ୍ୟକ୍ତି ଜଣକ କେଉଁ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟରେ କଥାବାର୍ତ୍ତା କରୁଛନ୍ତି ତାହା ମଧ୍ୟ ସ୍ପଷ୍ଟ ହୋଇନାହିଁ। ତେବେ ଏପରି ଅଭିଯୋଗ ଆସିବା ପରେ ଆଇଆଇସି ବିଶ୍ୱଜ ରାଉତରାୟଙ୍କୁ ଜିଲ୍ଲା ପୁଲିସ ମୁଖ୍ୟାଳୟକୁ ବଦଳି କରାଯାଇଛି। ତାଙ୍କ ଜାଗାରେ ମଞ୍ଜୁଲତା ଧଣାଙ୍କୁ ଅବସ୍ଥାପିତ କରାଯାଇଛି। ଏ ସମ୍ପର୍କରେ ଆମେ ଆଇଆଇସି ବିଶ୍ୱଜିତଙ୍କର ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ନେଇଥିଲୁ। ସେ କହିଛନ୍ତି ଯେ କେତେକ ଲୋକ ଥାନାକୁ ଆସୁଛନ୍ତି ସେ କାହା ସହିତ କଥା ହେଉଥିଲେ ତାହା ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିଲେ କହିପାରିବେ। ତେବେ ଟଙ୍କା ଡିଲ୍ ଅଭିଯୋଗକୁ ଅସ୍ୱୀକାର କରିଛନ୍ତି ଆଇଆଇସି ବିଶ୍ୱଜ। ଏ ସମ୍ପର୍କରେ ଅଧିକ ଅପଡେଟ୍ ପାଇଁ ଆମ ସହିତ ଫୋନ୍ଲାଇନ୍ ଯୋଡ଼ି ହୋଇଛନ୍ତି ଆମ ମୟୂରଭଞ୍ଜ ପ୍ରତିନିଧି ରବୀନ୍ଦ୍ର ନାୟକ। ରବୀନ୍ଦ୍ର, ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା କିଛି ସ୍ପଷ୍ଟ ହେଲାନି କି ଯେ ଆଇଆଇସି ବିଶ୍ୱଜଙ୍କ ସହିତ କିଏ ଡିଲ୍ କରୁଥିଲେ ଏବଂ ଯେଉଁ କୁହାଯାଉଛି ଯେ ସେ ଖାଦାନ ମାଲିକ, ସେ ଖାଦାନ ମାଲିକଙ୍କର ପରିଚୟ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ସ୍ପଷ୍ଟ ହେଲାନି କି? ଦେଖନ୍ତୁ ସତ୍ୟସାହି, ଯାହା ପ୍ରଥମ କଥା ହେଲା, ଯୋଉ ବ୍ୟକ୍ତି ଆଇଏସ ସମ୍ମୁଖରେ ବସିକି ଲଘୁ ଖଣିଜ ପଦାର୍ଥ ଘଟଣାରେ ପଇସା ନେଣ ଦେଉ ଯୋଉ କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେଉଛନ୍ତି, ସେ ଘଟଣାରେ ଯୋଉ ବ୍ୟକ୍ତି ବସିଛନ୍ତି ତାଙ୍କର କୌଣସି ପରିଚୟ ବର୍ତ୍ତମାନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମିଳିନାହିଁ, ଯାହା ପୋଲିସର ତଦନ୍ତ ଜାରି ରହିଛି। କିନ୍ତୁ ଯାହା ଭିଡ଼ିଓରେ ଯାହା ତାଙ୍କ ମୁହଁ ନ ଆସିଲେ ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କ ଅଡିଓରେ ଯାହା ଜଣାପଡୁଛି ବାପୁନ ବୋଲି ଯାହା ଟିକେ ସୂଚନା ମିଳୁଛି, କିନ୍ତୁ ପୋଲିସର ସ୍ପଷ୍ଟ ସୂଚନା ପରେ ଜଣାପଡ଼ିଯିବ ସେ ବ୍ୟକ୍ତି କିଏ ଏବଂ କାହିଁକି ଏଭଳିଆ ରେକର୍ଡିଂ କରୁଥିଲେ। କିନ୍ତୁ ଆଇଏସିଙ୍କ ସମ୍ମୁଖରେ ବସିକି ଆଇଏସି ପ୍ରଥମେ କାହିଁକି ତାକୁ ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଲେ, ଏତେ ସମୟ ଧରିକି କୋଉଭଳି ଭାବରେ ଆଇଏସି ତାଙ୍କ କଥା ଶୁଣୁଥିଲେ ଏବଂ ସେ ଲୋକ କାହିଁକି ଏତେ କମ୍ଫର୍ଟେବୁଲ ସହିତ କାହିଁକି କଥା ହଉଥିଲା ଆଇଏସି ସହିତ, ବହୁତ କଥା ତା ଦେହରେ ତର୍ଜମା ଚାଲିଛି। ଆଇଏସି ପ୍ରଶ୍ନ ଦେବା ହଉଛି ପ୍ରକୃତ ପକ୍ଷେ ଲୋକମାନେ ଗୋଟେ ବୁଦ୍ଧିଜୀ ମହଲରେ ଗୋଟେ ଅଭିଯୋଗ ଆସିଛି। ଆଉ ଏ ଘଟଣାକୁ ନେଇକି ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ଯେତେବେଳେ ଗତକାଲି ଅଭିଯୋଗ ପହଞ୍ଚିଲା ଏସ୍ପିଙ୍କ ପାଖରେ, ଆଉ ଏସ୍ପି ଯେତେବେଳେ ଭିଡ଼ିଓ ଯୋଉ ଭାଇରାଲକୁ ନେଇକି ଯେତେବେଳେ ଘଟଣା ସହ ଜାଣିଲେ ଏବଂ ଗୋଟେ ପରେ ଗୋଟେ ମୋବାଇଲକୁ ଏ ଭିଡ଼ିଓ ଯେତେବେଳେ ଭାଇରାଲ ହେଲା ଏବଂ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଅଞ୍ଚଳ ଲୋକମାନେ ଯେତେବେଳେ ଜାଣିଗଲେ, ପ୍ରକୃତରେ ଏସ୍ପି ଆଜି କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ ନେଇଛନ୍ତି, ଆଡମିନିଷ୍ଟ୍ରେଟିଭ୍ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଦେଖିକି ତାଙ୍କୁ କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ ନିଆହେଇଛି ଏବଂ ବାରିପଦା ହେଡ୍କ୍ୱାର୍ଟରକୁ ବିଶ୍ୱଜିତ ରାଉତରାୟଙ୍କୁ ଟ୍ରାନ୍ସଫର କରାହେଇଛି ଏବଂ ତାଙ୍କ ଜାଗାରେ ମଞ୍ଜୁଳତା ଧଡ଼ାକୁ ଦାୟିତ୍ୱ ଦିଆହେଇଛି। ତେଣୁ ଏ ଭିଡ଼ିଓର ପ୍ରକୃତ ଯାଞ୍ଚ ପରେ ସ୍ପଷ୍ଟ ହୋଇପାରିବ କାହିଁକି କେଉଁ କାରଣ ପାଇଁ ଆଇଏସ୍ ସାଙ୍ଗ ସହ କଥା ହେଉଥିଲେ। କିନ୍ତୁ ଭିଡ଼ିଓରେ ବହୁତ ସାରା କଥା ଆମକୁ ଯାହା ଆମେ ଯାହା ଶୁଣିବାକୁ ପାଇଛୁ ଏବଂ ଲୋକମାନଙ୍କର ଅଭିଯୋଗ ମଧ୍ୟ ରହିଛି, ସେ ପାଖାପାଖି ହଜାର ହଜାର ଟଙ୍କା ଡିଲ୍ କରୁଥିଲେ ଏବଂ ଟଙ୍କା ବଢ଼ିବା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମଧ୍ୟ ସେ କହୁଥିଲେ, ପ୍ରତିମାସ ଟଙ୍କା ବଢ଼ିବା ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ସେ ଭିଡ଼ିଓରେ ସେ ବ୍ୟକ୍ତି ମଧ୍ୟ କଥା ହେଉଛନ୍ତି। ତେଣୁ ନିଜେ ମଧ୍ୟ ସିଭିଲ୍ ଡ୍ରେସ୍ରେ ବସିଛନ୍ତି ଆଇଆଇସି, ତେଣୁ ସେ ତାଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ ଲୋକ ବସିଥିବା ଲୋକ କିଏ କିନ୍ତୁ ସେଇଟା ସ୍ପଷ୍ଟ ହବ, କିନ୍ତୁ ଅଡିଓରେ ଶୁଣା ହଉଛି ସେ ଲୋକ ବଡ଼ସାହି ଅଞ୍ଚଳର, ଯାହା ବୈଶିଙ୍ଗାର କୌଣସି ଖାଦାନକୁ କୌଣସି ବାଲି ଖାଦାନକୁ ନେବା ପାଇଁ ସେ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛନ୍ତି ଏବଂ ଆଇଆଇସିକୁ ଟଙ୍କା ଯାଚୁଛନ୍ତି ଏବଂ ଟଙ୍କାର ପ୍ରଲୋଭନ ଦେଖାଉଛନ୍ତି। ଆଇଆଇସି ବି ତାଙ୍କ କଥାରେ ବି କହୁଛନ୍ତି ମୁଁ ପଇସା ନେବା ମଧ୍ୟ ସହମତି ଅଛି ତାଙ୍କର, କିନ୍ତୁ ଏ ଘଟଣାରେ ଯେତେବେଳେ ଅଭିଯୋଗ ଆସିଲା ଏସ୍ପି କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ ନେଇଛନ୍ତି, ସ୍ପଷ୍ଟ ସୂଚନା ହେବ ଯେତେବେଳେ ଏସ୍ପିଙ୍କର ତଦନ୍ତ ସରିବ। ପ୍ରକୃତରେ ଯାହା କିଛି ସମୟ ତଳେ ପୋଲିସ ଡିଜି କହୁଥିଲେ ଏ ଘଟଣାରେ ସ୍ପଷ୍ଟ ତଦନ୍ତ ପରେ ହିଁ ପୂର୍ବତନ ପୋଲିସ ଡିଜି କହୁଥିଲେ ସ୍ପଷ୍ଟ ତଦନ୍ତ ପରେ ସ୍ପଷ୍ଟ ହୋଇପାରିବ ଏବଂ ଯୋଉ ଆଇଏସି ଏମିତି କାମ କରୁଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କୁ ସସ୍ପେଣ୍ଡ କରାଯାଇପାରେ ଏବଂ ତାଙ୍କ ଉପରେ ଆଉ ଦୃଢ଼ କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ ନେଇଯାଇପାରେ। ତେଣୁ ଏଇ ଯୋଉ ଘଟଣାରେ ଗୋଟେ ବାଡ଼ ଗୋଟେ କହିପାରିବା, ଯଦି ରବୀନ୍ଦ୍ର ସୂଚନା ପାଇଁ ରବୀନ୍ଦ୍ର ନାୟକ ଆମ ପ୍ରତିନିଧି ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ ସୂଚନା ଦେଉଥିଲେ କି
ये पूरा घटनार खुलासा हो पार तदंत पर ही तदंत बर्तमान चली पुलिस पक्षर एसपी निर्देश में किए क्या सहित यह चली से पथर खादान किए से पथर खादान मालिक किए जहाँ सहित डिल करुले आई आई सी बोली अभियोग आसी वीडियो माध्यम रे वीडियो रो सत्यासत्य नहीं कि वर्तमान खोलताड़ कर पुलिस रोगीक जीवन सह खेल रोगी सेवा करुंट नकली डाक्तर एभली सांघातिक अभोग आसी सुंदरगढ़ नुआगा ब्लक सरकारी स्वास्थ्य केन्द्र 2016 मसीह जड़े नकली डाक्तर रोगी सेवा करुवा अभोग कर स्थानीय बासीदा पद्मनाभ मुखी कारुआ नामक जड़े व्यक्ति रोगी सेवा करकली सार्टिफिकेट दे चाकरी करोग एने सुंदरगढ़ जिला स्वास्थ्य अधिकारी लिखित अभियोग करके पद्मनाभ भीमसार मेडिकल कॉलेज रु एमबीबीएस करथिबा बळे बिहार मेडिकल काउंसिल अधीन रे रजिस्ट्रेशन करिसंती एपरिके से देथिबा सर्टिफिकेट रे केतेक बनानगत त्रुटि रहिछि तेणु ही सर्टिफिकेट जाल बोली अभियोग करिसंती स्थानीय बासिंदा अन्य पक्षरे सुंदरगढ़ सीडीएमओ सरोज मिश्र कहिसंती पद्मनाभंक सर्टिफिकेट रो जांच करा जाउछि एने भीमसार कर्तृपक्ष बिहार मेडिकल काउंसिल और ऑल इंडिया मेडिकल काउंसिल को चिठी लिखा जाय छि रिपोर्ट आसीबा परे सही अनुजाई कार्यानुष्ठान ग्रहण करा जिवो फेक सर्टिफिकेट नै जने डाक्टर काम करथवा अभिजोग हेइ छि हम पाखरे आउ केते जण सोशल एक्टिविस्ट भी आरटीआई एक्टर भी मागि छथि आमे तांको सब डॉक्यूमेंट भी देइछु ता व्यतीत आमे मु तो नुआगरी डिस्ट्रिक्ट को आसली ए डिस्ट्रिक्ट रे सब जगह जिन देखुची तापर जो पर्टिकुलरली फेक सर्टिफिकेट कथा आमे तांगर फाइल देख मो जहाँ अनुधान कर सुकृति भक्त मेडिकल कॉलेज रो पाठ पढ़ी तांगर पाठ पढ़वर आउ ये सर्टिफिकेट सब पाखे अच्छी किंतु से जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट देखते बिहार मेडिकल काउंसिल अंडर से रजिस्ट्रीभुक्त होती तेणु आमे तापे आम चिठी भी लिखीछू प्रथम कथा है जो भीमसार सर्टिफिकेट अच्छी भीमसार रे पाठ पढ़ुते एमबीबीएस पढ़ुते आम भीमसार डायरेक्टर को गोटे चिठी पठीचु रिगार्डिंग दि ऑथेंटिसिटी ऑफ दि स्टूडेंट तापर जो मेडिकल रजिस्ट्रेशन से आनी बिहार रु सी कौ परिस्थित बिहार मेडिकल काउनसिल आने आम बिहार मेडिकल काउनसिल आउ इंडियन मेडिकल काउनसिल को चिठी लिखीछू भित्ते कॉपी ऑफ दि वाइस चांसलर को आम देचु से यूनिवर्सिटी जे तार सत्यासत्य मान तार ऑथेंटिसिटी जदि किछि अछि आमको खबर आसो आसल सत्यता जापर एपन रिलेटेड आम अफिस किसी ना ये किसी ना से डायरेक्ट सीडीएम पोस्टिंग करते सीडीएम आम हाथी सब लेटर दे हिसाब से पोस्टिंग आईटी आर जाल सर्टिफिकेट विषय तो आम एप जिन शुणुंत आम भी सीधे शुणुचु तर जो प्रेसक्रिप्शन गुड़ा सब बाहर को गला तो बाहर ताको आगे ट्राप करते मेडिसिन स्टोर वाला सब तार डोज फोस देखिकी गाड़ी चेकिंग बेले चपाई देते प्राण हर आरटीओ कर्मचारी एक दुर्घटना घटी केन्दुझर टाउन रे 20 नंबर जातीय राजपथ पुराणा बजार बाइपास पाखरे आज सकाले एमबीआई चेकिंग चली चेकिंग बेले आरटीओ ड्राइवर विजय कुमार महांती गोटे ट्रक को हाथ देखा अटकवाक चेष्टा करते कि ट्रक टी रहा बदल में विजय माड़ जाता विजय को चढ़ाई छु मारी ट्रक दुर्घटनास्थल ही प्राण हर विजय तेज ट्रक ड्राइवर जाशु दुर्घटना घटाई ना असावधानतावशत ट्रक माड़गला चली पुलिस तनाखना निज जमि निआ लगे चाषी कलाहांडी कल्लामुंडा ब्लक कंडरे गाँव में देखा मिलू अभावन घटना धान में रोग पक लगभग निज जमि निआ लगे चाषी खगेश्वर भोई धार करज कर दुई एकर जमि में स्वर्ण धान चाष करते तेरे धान बिल में रोग पक लगिजार मानसिक चापर रही आसुले खगेश्वर शेष बाध्य निज जमि निआ लगे जमापड़ परिवार ट्रे रे फसिला नाग भुवनेश्वर झारपड़ा परिवार हाटरे एक परिवार ट्रे रे नाग फसी जाइथिबा देखिबा को मिलिछि हाटरे जने परिवार बिकाळी निज दुकान सजाडुथिबा बळे हठात सापर गर्जन सुनिथिले पर से निज परिवार ट्रे तळे साप थिबा देखि चमकी पडिथिले पर दुकानी जनक स्नेक हेल्पलाइन को फोन करथिले स्नेक हेल्पलाइन सदस्य घटनास्थल रे पहुंची साप को उद्धार करथिले उद्धार पर साप को सहर बाहर तार प्राकृतिक आवास स्थली रे छाडि दिया जाइछि
ସୁବର୍ଣ୍ଣପୁର ଜିଲ୍ଲା ପୀରମହାରାଜପୁର କୁମୁରସିଂହା ଗାଁରେ ଅଜଣା ଜନ୍ତୁ ଆତଙ୍କ ଗାଁରେ 25 ମେଣ୍ଢାଙ୍କ ପ୍ରାଣ ଯାଇଥିବା ବେଳେ 27 ମେଣ୍ଢା ଗୁରୁତର ଆହତ ହୋଇଛନ୍ତି। ଗାଁର କପିଳ ମହାକୁର ତାଙ୍କ ଗୁହାଳରେ ପ୍ରାୟ 50 ଅଧିକ ମେଣ୍ଢା ବାନ୍ଧିଥିଲେ। ଗତକାଲି ବିଳମ୍ବିତ ରାତିରେ କିଛି ଅଜଣା ବନ୍ୟଜନ୍ତୁ ଗୁହାଳରେ ପଶି ମେଣ୍ଢାମାନଙ୍କୁ ଆକ୍ରମଣ କରିଥିଲେ। ଆକ୍ରମଣରେ 25 ମେଣ୍ଢା ମରିଯାଇଥିବା ବେଳେ 27 ଖଣ୍ଡିଆ ଖାବରା ହୋଇଛନ୍ତି। ଅଜଣା ଜନ୍ତୁ କିଏ ତାହା ଲୋକେ ଜାଣିପାରୁ ନାହାନ୍ତି। ଅଧିକ ଅପଡେଟ୍ ପାଇଁ ଆମ ସହିତ ଫୋନ୍ଲାଇନ୍ରେ ଯୋଡ଼ି ହୋଇଛନ୍ତି ଆମ ପ୍ରତିନିଧି ସତ୍ୟବାନ ପୁରୋହିତ। ସତ୍ୟବାନ, କିଛି ଜଣାପଡ଼ିଲାଣି କି ଯେ ମେଣ୍ଢାକୁ କିଏ ଆକ୍ରମଣ କରିଥିଲା? ଦେଖନ୍ତୁ ସତ୍ୟ ସାହି, ସୁବର୍ଣ୍ଣପୁର ଜିଲ୍ଲା ବୀରମହାରାଜପୁର ବ୍ଲକ କୁମୁରସିଂହା ଗାଁରେ ଅଜଣା ବନ୍ୟଜନ୍ତୁ ଆକ୍ରମଣରେ 25 ମେଣ୍ଢା ମୃତ୍ୟୁବରଣ କରିଛନ୍ତି ଏବଂ 27 ମେଣ୍ଢା ଗୁରୁତର ଆହତ ହୋଇଛନ୍ତି। ତେବେ ଏ ସମ୍ବନ୍ଧରେ କିଛି ଜଣାପଡ଼ି ନାହିଁ କୋଉଠୁ ଆସିଲେ ଏବଂ କୌଣସି ବନ୍ୟଜନ୍ତୁ ଆସି ଆକ୍ରମଣ କରିଛନ୍ତି। ଯିଏ କପିଳ ମହାକୁର ତାଙ୍କ ଗୁହାଳରେ ବନ୍ଧା ହେଇଥିଲେ ରାତିରେ ସେ ଯାହା ଅଭିଯୋଗ କରିଥିଲେ ବର୍ତ୍ତମାନ କିଛି ଜଣାପଡ଼ି ନାହିଁ। ଶକ୍ତି ସାହି, ଏ ସମ୍ପର୍କରେ କିଛି ସେ ଅଭିଯୋଗ କରିଛନ୍ତି କି କିଛି ବନ ବିଭାଗକୁ ଜଣାଇଲେଣି କି କିଛି ତଦନ୍ତ ଏ ନେଇ ଆରମ୍ଭ ହେଲାଣି କି? ଦେଖନ୍ତୁ ଶକ୍ତି ସାହି, ବନ ବିଭାଗ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯାଇ ନାହିଁ ଗାଁକୁ ଏବଂ ଖବର ଦିଆଯାଇଛି ସେମାନେ ବନ ବିଭାଗ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ତାମାନେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୂଚନା ପାଇଛି ଏବଂ ବନ ବିଭାଗ ଗାଁକୁ ଯାଉଛି। ଅନୁଧ୍ୟାନ କଲା ପରେ ଜଣାପଡ଼ିବ ଯେ କେଉଁ ବନ୍ୟଜନ୍ତୁ ଆସି ଆକ୍ରମଣ କରିଛନ୍ତି, କିଭଳି ଭାବରେ ଆକ୍ରମଣ କରିଛନ୍ତି, କେତେବେଳେ ଆସିଥିଲେ, କେଉଁ ଜଙ୍ଗଲରୁ ଆସିଥିଲେ ତାହା ଜଣାପଡ଼ିବ। ଶକ୍ତି ସାହି, ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ସତ୍ୟବାନ ସୂଚନା ପାଇଁ। ସତ୍ୟବାନ ପୁରୋହିତ ଆମ ପ୍ରତିନିଧି ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ ସୂଚନା ଦେଉଥିଲେ କି ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା କିଛି ସ୍ପଷ୍ଟ ହୋଇପାରିନାହିଁ ଯେ ମେଣ୍ଢାଙ୍କୁ କିଏ ଆକ୍ରମଣ କଲା, ବନ ବିଭାଗକୁ ଖବର ଦିଆଯାଇଛି, ବନ ବିଭାଗ ପହଞ୍ଚି ତଦନ୍ତ କଲାପରେ ହୁଏତ ସତ ସାମ୍ନାକୁ ଆସିପାରେ। କମିଛି ବୁଲବୁଲ ପ୍ରଭାବ, ଏବେ ଶାନ୍ତ ହୋଇଛି ସମୁଦ୍ର। ତେବେ ବୁଲବୁଲ ପାଇଁ ଗତ 8 କୂଳକୁ ଫେରି ଆସିଥିବା ମତ୍ସ୍ୟଜୀବୀ ପୁଣି ବ୍ୟବସାୟ ପାଇଁ ବାହାରିଛନ୍ତି। ମାଛ ଧରିବା ପାଇଁ ଜାଲ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିବା ସହିତ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ପୁଣି ମାଛ ଧରିବାକୁ ଗଭୀର ସମୁଦ୍ରକୁ ଯିବାକୁ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହେଉଛନ୍ତି ମତ୍ସ୍ୟଜୀବୀ। ବୁଲବୁଲ ଫଳରେ ବନ୍ଦ ଥିବା ମତ୍ସ୍ୟଜୀବୀଙ୍କ ବ୍ୟବସାୟ ପୁଣି ଆଜି ଆରମ୍ଭ ହେବାକୁ ଯାଉଛି। କାରଣ ସମୁଦ୍ର ଭିତରେ ସମୁଦ୍ର ଶାନ୍ତ ହୋଇଛି, ବୁଲବୁଲର ପ୍ରଭାବ ହଟିଛି। ତେବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁ ଆମେ ବଳରାମଗଡ଼ରେ ଅଛୁ ଏଠି ଦେଖିବୁ ଆପଣଙ୍କୁ ଯେ କିଭଳି ଭାବରେ ଯେଉଁ ଟ୍ରଲର ମାନେ ରହିଥିଲେ ଯେଉଁମାନେ କୂଳକୁ ଚାଲି ଆସିଥିଲେ ବୁଲବୁଲର ବିପଦକୁ ଦେଖି, ବାତ୍ୟାର ବିପଦକୁ ଦେଖି କୂଳକୁ ଅଣାଯାଇଥିଲା, ସେମାନେ ବର୍ତ୍ତମାନ ପୁଣି ପ୍ରସ୍ତୁତ ହେଉଛନ୍ତି ଯେ ବାହାରିବା ପାଇଁ, ନିଜର ମତ୍ସ୍ୟ ଜୀବିକା ଆରମ୍ଭ କରିବା ପାଇଁ ପୁଣି ପ୍ରସ୍ତୁତ ହେଉଛନ୍ତି। ସମୁଦ୍ର ଭିତରକୁ ଯିବେ, 10-15 ରହିବେ, ତାଙ୍କର ମାଛ ଧରିବା ଯେଉଁ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ରହିଛି ଲାଗୁ କରିବେ। ତେଣୁ ଯେଉଁ କହିବା ଯେ ବୁଲବୁଲ 4 ପରେ, 4 ଧରି ଯେଉଁ ବ୍ୟାପାର ବନ୍ଦ ଥିଲା, 4 ପରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ପରିସ୍ଥିତି ସାଥ ହୋଇଛି। ଆଜ୍ଞା ଟିକେ କଥା ହବୁ, ବୁଲବୁଲ ପରେ ବର୍ତ୍ତମାନ କେମିତି କ'ଣ ପ୍ରସ୍ତୁତି ହେଉଛି ଯିବା ପାଇଁ? ବୁଲବୁଲ 8 ପଳେଇ ଆସିଥିଲୁ, ବୁଲବୁଲରେ ସାଇକ୍ଲୋନ ପରେ ଆମେ ସବୁ ରେଡି ହେଉଛି ଫିସିଂ ଯିବା ପାଇଁ, ବରଫ ତେଲ ଲଢ଼ଉଛୁ। ଆଜି 4 ଆଜି ଘାଟରେ ଥିଲୁ, ଆଜି ଏଇ ରାତିରେ ବାହାରିବୁ କି କାଲି ସକାଳୁ ସମୁଦ୍ରକୁ ବାହାରିବୁ। ଯୋଉ 4 ଆପଣଙ୍କର ଯୋଉ ବନ୍ଦ ହେଲା, ଟିକେ ବ୍ୟବସାୟ ତ ଉପରେ ମାଡ଼ ହେଇଥିବ, ବହୁତ ଲସ୍ ହେଇଛି ବ୍ୟବସାୟ, ଏକା ହାତରେ ଭିଡ଼ିଗଲୁ, ମାଛ ମାଛ ସବୁର ବହୁତ ପ୍ରକାର ବହୁତ କ୍ଷତି କ୍ଷୟକ୍ଷତି ହେଇଛି ଆଉ। ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୁଦ୍ର ପୁରା ଶାନ୍ତ ଅଛି? ହଁ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଉଛୁଣିକା ଶାନ୍ତ ହେଇଗଲାଣି, ଆମେ ପାଣିପାଗ ନ୍ୟୁଜରୁ ଯେ ଜାଣିଲୁ ଶାନ୍ତ ହେଇଯାଇଛି। ଶାନ୍ତ ହେଇଛି ଭାଇ, ବର୍ତ୍ତମାନ ବ୍ୟବସାୟ ଯିବେ, ଆଉ କିଛି ବିପଦ ନାହିଁ, ଆଉ କିଛି ଟେନସନ ନାହିଁ? ନା ନା, ଆଉ ଟେନସନ କିଛି ନାହିଁ, ଏବେ ଟିକେ ହାଲକା କରେଣ୍ଟ ରହୁଥିବ ଆଉ, କରେଣ୍ଟ ଟିକେ ଦକ୍ଷିଣ ମହା ହେଇକି କରେଣ୍ଟ ଟିକେ ଥିବ, କିନ୍ତୁ ସମୁଦ୍ର ଶାନ୍ତ ଅଛି। ବର୍ତ୍ତମାନ କେମିତି କଣ ପ୍ରସ୍ତୁତି, ଆଉ କେତେବେଳେ ବାହାରିବେ? ପ୍ରସ୍ତୁତି ବୋଲତେ ଆମର ତ ସରଞ୍ଜାମ ଏଇ ଚାଲିଛି, ଆମେ 7:30 ବେଳକୁ ଏଇ ଜୁଆର ପାଣିଟା ଆମେ ବାହାରିବୁ ଆଉ, ଆଉ ଯେତେବେଳେ ବାହାରିବୁ ପାଗ ତ ପୁରା କ୍ଲିୟର ହେଲାଣି, ଖରା ବାହାରିଛି, ଆମେ ଯେତେବେଳେ ବାହାରିବୁ ଆଉ ସରଞ୍ଜାମ ତ ରେଡି ହେଲାଣି ଆଉ। 4 ବନ୍ଦ ରହିଲା ଟିକେ ବ୍ୟବସାୟ ଉପରେ? ହଁ, ବ୍ୟବସାୟ ଉପରେ ବହୁତ ହେଇଛି, ଦେଖୁଛନ୍ତି ସେଠି ଯେତେବେଳେ ଆମେ ସମୁଦ୍ର ଥିଲୁ ଲହଡ଼ି ଭାଙ୍ଗୁଥିଲା, ଆମେ ଯୋଉ ଲୁହାସଲାସ କରିକି ବି ଘାଟକୁ ଆଇଛୁ, ଫେର 4 ଘାଟରେ ବୋର୍ଡ ବନ୍ଧ ଥିଲା, ଘାଟରେ ବୋର୍ଡ ବନ୍ଧା ଯୋଗୁଁ ଆମେ ବି ଏଠି 4 ବସ୍ତି ରହିଲୁ, ଆମର ଲସ, ମାଲିକର ଲସ, ସମସ୍ତଙ୍କ ଲସ୍, ରାସ୍ତାରେ କ୍ଷୟକ୍ଷତି ବି ବହୁତ ହେଇଛି। ବର୍ତ୍ତମାନ ବି ଆମେ ସରଞ୍ଜାମ କରିକି ଫେର ପ୍ରସ୍ତୁତ ନେଉଛୁ ଯିବା ନାହିଁ, ନିଶ୍ଚିତ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହେଉଛନ୍ତି ଯିବା ପାଇଁ। ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖିବି ଯେଭଳି ଭାବରେ ଯୋଉ ଟ୍ରଲର ଯାହା ଦରକାର ଥିଲା ତାକୁ ମଧ୍ୟ ରିପ୍ୟାରିଂ କରାଯାଉଛି, ପୁଣି ସେମାନେ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହେଉଛନ୍ତି ବାହାରିବା ପାଇଁ, କାରଣ ସବୁ ପ୍ରକାର ରେଡି କରି ସେମାନଙ୍କୁ ପୁଣି 10-15 ସମୁଦ୍ର ଭିତରକୁ ଯିବାକୁ ପଡିବ। ଆଉ ଯୋଉ 4 ସେ ବାହାରେ ରହିଲେ, 4 ରହିବା ପରେ ଅନେକ ଯୋଉଭଳି ଭାବରେ ତାଙ୍କର ବ୍ୟବସାୟ ବନ୍ଦ ହେଇଯାଇଛି ବା ଲସ୍ ହେଇଛି ଯାହାଭଳି ସୂଚନା ଦେଉଥିଲେ, କାରଣ ସମୁଦ୍ର ଯେହେତୁ ଅଶାନ୍ତ ରହିବ ତାକୁ ନେଇ ସେମାନେ ଫେରି ଆସିଥିଲେ, କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ପୁଣି ଯେହେତୁ ସମୁଦ୍ର ଶାନ୍ତ ହୋଇଛି ପୁଣି
ବ୍ୟବସାୟ ଆରମ୍ଭ କରିବାକୁ ପଡିବ, ନିଜର ଜୀବିକା ବିତେଇବାକୁ ପଡିବ, ସେଥିପାଇଁ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହେଉଛନ୍ତି, ଯିଏ ଯାହାର ସରଞ୍ଜାମ ଯିଏ ଯାହାର ଜିନିଷପତ୍ର ସବୁ ରେଡି କରୁଛନ୍ତି, ଯେ ସନ୍ଧ୍ୟାବେଳେ ଯେଉଁ ଜୁଆର ଆସିବ ସେହି ସମୟରୁ ସେମାନେ ବାହାରିବେ ସମୁଦ୍ର ଭିତରକୁ, ଆଉ ପୁଣି 10ରୁ ଯେଉଁ 15 ଦିନ ରହିଛି ସେମାନଙ୍କର ଯାତ୍ରା ରହିବ, ତା ସହିତ ମାଛ ବ୍ୟବସାୟ ଧରା ପଡିବ, ଯେହେତୁ କ୍ଲାଇମେଟ୍ ପୁରା ସଫା ରହିଛି, କୌଣସି ପ୍ରକାର ବର୍ତ୍ତମାନ ସୂଚନା ନାହିଁ, ସେଭଳି ପାଣିପାଗ ବିଭାଗ ପକ୍ଷରୁ କୌଣସି ପ୍ରକାର ବର୍ଷା ବା ବାତ୍ୟାର ସୂଚନା ନାହିଁ, ତେଣୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମସ୍ତଙ୍କୁ କ୍ଲିୟର ଅଛି ଯେ ପୁଣି ବ୍ୟବସାୟ କରିବାକୁ ପଡିବ, ସେଥିପାଇଁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ବାହାରିବାକୁ ପଡିବ, ତାକୁ ନେଇ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଯେ ମତ୍ସ୍ୟଜୀବୀମାନେ କିଭଳି ଭାବରେ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହେଉଛନ୍ତି। ବାଲେଶ୍ୱର କ୍ୟାମେରାମ୍ୟାନ ସୁନୀଲ ଦତ୍ତଙ୍କ ସହିତ ସତୀଶ ସେନାପତି, ନ୍ୟୁଜ୍ 18 ଓଡ଼ିଆ। ରାଜ୍ୟପାଳ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରଙ୍କୁ ଏନେଇ ରିପୋର୍ଟ ପଠାଇଛନ୍ତି ମହାରାଷ୍ଟ୍ର ରାଜ୍ୟପାଳ ଭଗତ ସିଂ କୋଶିଆରୀ। ଏନ୍ସିପିକୁ ରାତି 8:30 ଯାଏ ଦିଆଯାଇଥିଲା ସମୟ, ଏବଂ ଯାହା ବର୍ତ୍ତମାନ ଖବର ଆସୁଛି, ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ଶାସନ ପାଇଁ ରାଜ୍ୟପାଳ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରଙ୍କୁ ରିପୋର୍ଟ ପଠାଇଛନ୍ତି ମହାରାଷ୍ଟ୍ର ରାଜ୍ୟପାଳ ଭଗତ ସିଂ କୋଶିଆରୀ। କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରଙ୍କୁ ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ଶାସନ ପାଇଁ ରିପୋର୍ଟ ପଠାଇଥିବା ଖବର ଆସୁଛି। ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ ମହାରାଷ୍ଟ୍ରରେ ସରକାର ଗଠନ ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ବିଜେପି ଅସହମତି ପ୍ରକାଶ କରିବା ପରେ ଶିବସେନାକୁ ଗତକାଲି ସମୟ ଦିଆଯାଇଥିଲା, ଏବଂ ଶିବସେନା ନିର୍ଦ୍ଧାରିତ ସମୟ ମଧ୍ୟରେ ସମର୍ଥନ ଯୋଗାଡ଼ କରିପାରିନଥିଲା, ଏବଂ ଆଜି ସନ୍ଧ୍ୟା 8:30 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏନ୍ସିପିକୁ ସରକାର ଗଠନ ପାଇଁ ସମୟ ଦିଆଯାଇଥିଲା। ଅଧିକ ଅପଡେଟ୍ ପାଇଁ ଆମ ସହିତ ଫୋନ୍ଲାଇନ୍ରେ ଯୋଡ଼ି ହେଉଛନ୍ତି ନ୍ୟୁଜ୍ 18 ପ୍ରତିନିଧି ୱସିମ୍ ଅନ୍ସାରୀ। ୱସିମ୍, ଯୋ ଜାନକାରୀ ମିଲ୍ ରହା ହେ କି ରାଜ୍ୟପାଳ ନେ ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ଶାସନ କେ ଲିଏ କେନ୍ଦ୍ରକୁ ସୁପାରିଶ କିଆ ହେ, କ୍ୟା ଖବର ହେ ଆପକେ ପାସ? देखिए, जो खबरें आ रही हैं कि महाराष्ट्र की जो राजनीति लगातार चल रही, किसी भी पार्टी की सरकार नहीं बन पाई है, इसे लेकर जो एक रिपोर्ट बनाई गई है, इस तरह की खबरें हैं कि यहाँ के गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी ने गृह मंत्रालय को अपनी रिपोर्ट भेजी है और कहीं ना कहीं राजनीति की जो पूरी जानकारी दे रही, इस तरह की खबरें आ रही है। लेकिन हमने जब राजभवन से इस बारे में जानकारी देने की कोशिश की, क्या अब भी महाराष्ट्र में किसी तरह की सरकार बनने को लेकर क्या उम्मीद खत्म हो गई है, इसलिए राष्ट्रपति शासन जल्द से जल्द लागू किया जा सकता है, तो इस बात को राजभवन की तरफ से नकार दिया गया है। अभी तक इसको लेकर किसी तरह कोई कंफर्मेशन नहीं दिया। इसकी एक वजह साफ तौर पर यह भी बताई जा रही है कि 24 घंटे के लिए जो वक्त दिया गया है एनसीपी को बहुमत साबित करने के लिए, उसकी मियाद 8:30 बजे खत्म होती है, तो उसे जब वक्त दिया गया है तो वक्त से पहले राजभवन की तरफ से किसी भी तरह का कोई भी सूचना नहीं भेजी जा सकती है, इस तरह के सूत्र बता रहे हैं। तो ये खबरें जरूर आ रही है कि राजभवन की तरफ से रिकमेंडेशन किया गया है, लेकिन अब तक इस पर किसी तरह कोई कंफर्मेशन राजभवन की तरफ से नहीं आ रहा है, क्योंकि देर रात एनसीपी को 8:30 बजे राजभवन में जाकर अपनी जो भूमिका है वो साफ करनी है, उस भूमिका के बाद ही राज्यपाल किसी भी तरह के कोई दूसरे स्टेप्स ले सकते हैं। इस तरफ से एनसीपी को समय दिया गया है कि 8:30 तक को अपना दावा पेश करेगा या समर्थन को लेकर वो पेश करेगा, उस तरफ जो खबर आ रहा है कि रिपोर्ट भेजा गया है केंद्र सरकार को राष्ट्रपति शासन को लेकर, तो इसे कैसे हो सकता है, या ये प्रिपेरेशन है अगर एनसीपी फेल होता है समर्थन जुटाने में तो उसी हिसाब से राष्ट्रपति शासन को लेकर राज्यपाल पहले से ही प्रस्तुत हो रहे क्या? देखिए, जब राजभवन में राज्यसत्ता को लेकर जब एक नया अध्याय बनता है तो सबसे पहले एक जो रूल्स है उन नियमों के आधार पर ही राजभवन में कामकाज होता है। सबसे पहले जो बड़ी पार्टी होती है उन्हें आमंत्रित किया जाता है, उसके बाद जो सेकंड लार्जेस्ट पार्टी होती है उन्हें आमंत्रित किया जाता है, थर्ड जो पार्टी होती है आमंत्रित कर, यानी कि चौथा यानी कि फोर्थ कांग्रेस, उन्हें भी आमंत्रित कर सकते हैं, यानी कांग्रेस को भी निमंत्रण जा सकता है कि वो सत्ता में अपने आप की दावेदारी अगर कर सकते हैं पूरी तो करके दिखाए, इस तरह की आमंत्रित किया जा सकता है। तो ये कहना भी मुश्किल होगा कि राज्यपाल इतनी जल्दबाजी करेंगे राष्ट्रपति शासन को लेकर। हाँ, जरूर ये हो सकता है कि कुछ इन्फॉर्मेशन को अपने लेवल पे गृह मंत्रालय को सूचित जरूर कराया होगा, लेकिन इसे लेकर किसी भी तरह कोई नोटिफिकेशन अब तक नहीं निकाला है। हमने जिस तरह से बात की है, क्योंकि जानकारों का भी कहना है, राजभवन के लोगों का कहना है कि राष्ट्रपति शासन से पहले एक रिपोर्ट तैयार की जाएगी, उस रिपोर्ट के बाद ही अवगत कराया जाएगा, और इस वक्त तो अभी सभी पार्टियों को वक्त दे के रखा है, तो ऐसे में इस तरह की रिपोर्ट पेश करना काफी मुश्किल नजर आ रहा है। ओके, तो उस तरफ अगर देखें तो एनसीपी के जो बैठक चल रहा था तो बैठक खत्म हो गया क्या?
देखिए अभी जो एनसीपी की बैठक शुरू है, इस बैठक में शरद पवार हैं, प्रफुल्ल पटेल हैं, छगन भुजबल हैं, अजीत पवार हैं, नवाब मलिक हैं, जितेंद्र अवार्ड है, दिलीप वल्से पाटिल है, यानी कि सभी जो बड़े नेता हैं वो यहाँ मौजूद हैं। और चार बजे करीब कांग्रेस का एक प्रतिनिधि मंडल एनसीपी के बड़े नेताओं से मिलेगा। उस प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व अहमद पटेल करेंगे और उसी मल्लिकार्जुन खड़गे होंगे, महाराष्ट्र के जो आला नेता है वो होंगे। बाकायदा सभी के साथ चर्चा की जाएगी और चर्चा के बाद जो अंतिम निर्णय लिया जाएगा। एनसीपी का साफ तौर पर कहना है कि जब तक कांग्रेस इस बात से सहमति नहीं जताती है कि वो सत्ता में रहकर ही कामकाज करेगी, तो ही तब से पहले किसी भी तरह का निर्णय नहीं लिया जाएगा। यानी कि आज चार बजे के बाद जो बैठक है, उस बैठक के बाद जो परिस्थिति है वो साफ हो पाएगी। बहुत बहुत शुक्रिया जानकारी के लिए वसीम अंसारी, न्यूज 18 प्रतिनिधि जमड़ी हमारे सूचना दूसरे की एक जदिव खबर आसूची जे राज्यपाल पक्षर केन्द्र को रिपोर्ट जाए राष्ट्रपति शासन नहीं, किंतु राजभवन तरफ ए प्रसंग में कौन स्पष्टीकरण दि जाए ना कौन विज्ञप्ति जारी करना जितेबाला एनसीपी को आज 8:30 पर्यंत समय दि जाए तो यह कौन संभावना जे राजभवन राज्यपाल तरफ राष्ट्रपति शासन नहीं सुपारिश कर। खबर जारी रहा समय बुलेटिन गोटे छोट ब्रेक नहीं। न्यूज हेडलाइंस प्रायोजक पेट सफा आयुर्वेदिक चूर्ण पेट सफा।